जी तो नाज़रीन, आज हमारे पास ये सिलाई मशीन आई है और सिलाई मशीन में हमने देखा है कि इसका जब हम पैडल प्रेस करते हैं तो इसकी मोटर स्पार्क आ रही है और मोटर जो है वो सही स्पीड से इसको घुमा नहीं रही। तो यहाँ पे अगर हम क्लोज ऑब्जर्वेशन करें बेल्ट की, तो बेल्ट इसका बिल्कुल ख़त्म है, बेल्ट डैमेज है। हम इसका बेल्ट चेंज करेंगे। बेल्ट रिमूव करना है तो बेल्ट रिमूव करने के लिए हम इसका ये देखिए, ये यहाँ पे अगर आप ये इसके व्हील को देखते हैं तो व्हील के सामने यहाँ पे एक सुराख है। इस सुराख में हम कोई चीज़ रख के इसको थोड़ा सा एंटी क्लॉकवाइज थोड़ा सा रोटेट करेंगे हिट करके, तो ये चीज़ खुल जाएगी। ये चीज़ खुलेगी तो हमारा ये पूरे का पूरा व्हील बाहर आ जाएगा और हम इसका आराम से बेल्ट चेंज कर सकते हैं। तो हम इस तरह इसका बेल्ट चेंज करेंगे। ये उतर जाएगा। उसके बाद ये इसका लॉक होता है, ये लॉक उतर जाएगा। उसके बाद हम इस व्हील को हल्का सा बाहर को खींचेंगे तो हमारा व्हील ये आसानी से बाहर आ जाएगा। ये हमारा व्हील फ्री हो चुका है। और ये हमारा व्हील निकला है। और ये देखिए, ये बेल्ट की हालत, ये बेल्ट बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। तो ये बेल्ट हम चेंज करेंगे। और अभी ये क्योंकि खुल चुकी है तो हम इस एरिया की भी सारी सफाई कर लेंगे और इस एरिया की सफाई करके और ये अभी कार्बन ब्रश चेक करेंगे, चेंज करेंगे। ये देखिए, ये हम नया बेल्ट ले आए हैं। नए बेल्ट की हालत देखिए और पुराने बेल्ट की। ये पुराना बेल्ट बिल्कुल डैमेज है। अभी हम नया बेल्ट चढ़ाएंगे तो नए बेल्ट के लिए हम इसको लेंगे, ये व्हील के ऊपर रखेंगे और व्हील को दोबारा बीच में लगा देंगे। अभी हमने ये व्हील लगा लिया है। व्हील लगाने के बाद हम इसको थोड़ा सा हिट करके आगे बैठाएंगे। उसके बाद हम लॉक को लगाने की ये है कि इसके अगर आप लॉक को देखेंगे तो इसके अंदर ये जो से लॉक हैं, ये अगर आप एक साइड से देखें तो ये अंदर की तरफ गए हुए हैं। तो जो से अंदर की तरफ लॉक हैं उनको हम इसके बीच में बैठाएंगे इस तरह, और इसके ऊपर से हम इसका ये जो सा नट है ये लगा देंगे। मुकम्मल बैठाने के बाद हम इसको थोड़ा सा अगेन हिट कर देंगे ताकि ये मुकम्मल तौर पे टाइट हो जाए। अभी हम इसकी मोटर को चेक करके इसकी मोटर लगा देंगे। ये हमारा इसके ऊपर बेल्ट चढ़ गया है। हमें इसके ऊपर से ज़बरदस्ती चढ़ाने की नहीं कोशिश करनी क्योंकि ये बेल्ट डैमेज कर देगा। ये ज़्यादा खुला है और बेल्ट हमारा छोटा है।